ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ କ'ଣ ଦେଖିବା ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଅଫ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ, ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଣ୍ଡ ଭାଇସରୟ ଉପରୁ କ'ଣ କେମିତି କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସୁଛି ପଢ଼ି ସାରିଛି, ଏବଂ ସେଇ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ହିଁ ପଢ଼ୁଛି ସବୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ। ଓକେ, ଦେଖିବା ଫାର୍ଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ। ହୁ ୱାଜ୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ ପ୍ରୋଭିନ୍ସି? ସିଏ କହୁଛି ପ୍ରଥମ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ ପ୍ରୋଭିନ୍ସିର କିଏ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଜେନେରାଲ ଥିଲେ, କିଏ ଥିଲେ ନା? ଲର୍ଡ଼ ୱାରିଂ ହେଷ୍ଟିଙ୍ଗସ। ଲର୍ଡ଼ ୱାରିଂ ୱାରିଂ ହେଷ୍ଟିଙ୍ଗଙ୍କ ହେଷ୍ଟିଙ୍ଗଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଥିଲା ନା, ତାଙ୍କ ସମୟରେ 1773 ରେଗୁଲେଟିଂ ଆକ୍ଟ ବଳରେ ସିଏ କ'ଣ ହୋଇଥିଲେ ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ ଥିଲେ। ସିଏ ଥିଲେ ଲାଷ୍ଟ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ ଏବଂ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ ହେଲେ। ଏବଂ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ମେନ୍ କାର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଥିଲା, ଏସିଆଟିକ୍ ସୋସାଇଟି ଅଫ୍ ବେଙ୍ଗଲ। ସାର୍ ଜନସନଙ୍କ 1774 ମସିହାରେ ଏସିଆଟିକ୍ ସୋସାଇଟି ଆସୋସିଏସନ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହୋଇଥିଲା। ଏବଂ କ'ଣ ହୋଇଥିଲା ତାଙ୍କ ସମୟରେ ପୁଣି ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ପଚାରୁଛି କୋଶ୍ଚିନ୍, ନା ଫାର୍ଷ୍ଟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କୋର୍ଟ ହୋଇଥିଲା? ଫାର୍ଷ୍ଟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କୋଲକାତାରେ କରିଥିଲେ କେବେ ନା, 1774 ମସିହାରେ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, କୋଲକାତାରେ ସେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କରିଥିଲେ। ତା'ର ଚିଫ୍ ଜଷ୍ଟିସ୍ କିଏ ଥିଲେ ନା, ଏଲିଜା ଏମ୍ପେଥି। କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସୁଛି ମଧ୍ୟ ତା'ର ଚିଫ୍ ଜଷ୍ଟିସ୍ କିଏ ଥିଲେ, ଏଲିଜା ଏଲିଜା ଏମ୍ପେଥେ ଏମ୍ପେଥେ ଡାଇରେକ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି। ଏବଂ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାମ କରିଥିଲା ନା, ପିଚ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆକ୍ଟ ଆସିଥିଲା କେବେ ନା, ପିଚ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆକ୍ଟ ଆସିଥିଲା କେବେ ନା, 1784 ମସିହାରେ। 1784 ମସିହାରେ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ପିଚ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆକ୍ଟ ଆସିଥିଲା। ଦେନ୍ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଫାର୍ଷ୍ଟ ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର୍ ଦ ବେଙ୍ଗଲ ଗାଜେଟ୍ ଆସିଥିଲା ତାଙ୍କ ସମୟରେ। ଏବଂ ଆମେ 29 ଜାନୁଆରୀକୁ ଆମେ କ'ଣ କେଉଁଠି ହିସାବରେ ପାଳନ କରୁଛେ ନା, ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର୍ଟି ହିସାବରେ ମଧ୍ୟ ପାଳନ କରୁଛେ। ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ, ଏବଂ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ହେଲା, ହ୍ୱିଚ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଇଜ୍ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଦ ଫାଦର ଅଫ୍ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ? ଫାଦର ଅଫ୍ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ କିଏ ନା, ଲର୍ଡ଼ସ କର୍ଣ୍ଣୋୱାଲିସ୍। ଲର୍ଡ଼ସ କର୍ଣ୍ଣୋୱାଲିସ୍ କ'ଣ ଥିଲେ ନା, ଫାଦର ଅଫ୍ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ। କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି ଫାଦର ଅଫ୍ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ କିଏ, କିଏ ନା, ଲର୍ଡ଼ କର୍ଣ୍ଣୋଲିସ୍। ଲର୍ଡ଼ କର୍ଣ୍ଣୋଲିସ୍ଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାମ କ'ଣ ହେଇଥିଲା ନା, ଥାର୍ଡ଼ ମୈଶୂର ୱାର୍ ହୋଇଥିଲା। ଥାର୍ଡ଼ ମୈଶୂର ୱାର୍ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ଟ୍ରିଟି ଅଫ୍ ଶ୍ରୀରମ୍ପଟନମ୍, ଟ୍ରିଟି ଅଫ୍ ଶ୍ରୀରମ୍ପଟନମ୍ ହୋଇଥିଲା। ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଥାର୍ଡ଼ ମୈଶୂର ୱାର୍ ହୋଇଥିଲା, ଥାର୍ଡ଼ ମୈଶୂର ୱାର୍ ହୋଇଥିଲା। ଏବଂ ପର୍ମାନେଣ୍ଟ ସେଟେଲମେଣ୍ଟ, ପର୍ମାନେଣ୍ଟ ସେଟେଲମେଣ୍ଟ କାହାଙ୍କ ସମୟରେ ହୋଇଥିଲା ନା, ପର୍ମାନେଣ୍ଟ ସେଟେଲମେଣ୍ଟ କିଏ ନା, ଲର୍ଡ଼ କର୍ଣ୍ଣୋୱାଲିସ୍ଙ୍କ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲା ଏହାଙ୍କୁ। ଏବଂ ଫାଦର ଅଫ୍ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ କୁହାଯାଉଛି। ଏବଂ ପୋଲିସ ସର୍ଭିସ, ପୋଲିସମାନଙ୍କୁ କର୍ଣ୍ଣୋୱାଲିସ୍ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, ନିଯୁକ୍ତି ଦେଇଥିଲେ। ପୋଲିସର ଏସ୍ପିମାନଙ୍କୁ କ'ଣ ନା, ନିଯୁକ୍ତି ଦେଇଥିଲେ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ, ହୁଇଜ୍ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ଟାଇ? ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ରିଭୋଲ୍ଟ ଅଫ୍ 1857, 1857 ଯେତେବେଳେ ରିଭୋଲ୍ଟ ହୋଇଥିଲା, କ୍ରାନ୍ତି ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ସିପୋହୀ ମ୍ୟୁଟିନିଟି ହୋଇଥିଲା, ସେହି ସମୟରେ କିଏ ଥିଲେ ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଅର୍ ଭାଇସରୟ କିଏ ଥିଲେ? ଲର୍ଡ଼ କ୍ୟାନିଙ୍ଗ। ଇଏ ହେଲେ ଲାଷ୍ଟ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଏବଂ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭାଇସରୟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଏ କିଏ ଥିଲେ ନା, ଲର୍ଡ଼ କ୍ୟାନିଙ୍ଗ। ଲର୍ଡ଼ କ୍ୟାନିଙ୍ଗଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ କ'ଣ ହୋଇଥିଲା, ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାମ, ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାମ କ'ଣ ହୋଇଥିଲା ନା, 1857 ରିଭୋଲ୍ଟ ଅଫ୍ ରିଭୋଲ୍ଟ ଏବଂ ସିପୋହୀ ମ୍ୟୁଟିନିଟି, କ୍ରାନ୍ତି, ସିପାହୀ ବିଦ୍ରୋହ ହୋଇଥିଲା। ଏବଂ ଏହାଙ୍କ ସମୟରେ କ'ଣ ହୋଇଥିଲା ନା, ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ପେନାଲ୍ କୋଡ଼। ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ପେନାଲ୍ କୋଡ଼ କେବେ ହୋଇଥିଲା ନା, 1860 1860 କ'ଣ ହୋଇଥିଲା ନା, ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ପେନାଲ୍ କୋଡ଼ ହୋଇଥିଲା। ଏବଂ ଇଏ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ କାହାଙ୍କ ସମୟରେ ଆସିଥିଲା ନା, ଲର୍ଡ଼ କ୍ୟାନିଙ୍କ ସମୟରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଆସିଥିଲା କେବେ ନା, 1861 ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଆସିଥିଲା। କିଏ ଆଣିଥିଲେ ନା, ଜେମ୍ସ ୱିଲସନ୍। ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି, ଜେମ୍ସ ୱିଲସନ୍, ୱିଲସନ୍ କ'ଣ ଆଣିଥିଲେ ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଆଣିଥିଲେ। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସୁଛି ରେଲୱେ ଗ୍ରୁପ୍ ଡି ଏବଂ NTPC କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆସୁଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ କାହାଙ୍କ ସମୟରେ ଆସିଥିଲା ପଚାରୁଛି, ନହେଲେ କିଏ ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଆଣିଥିଲେ, କିଏ ନା, ଜେମ୍ସ ୱିଲସନ୍। ଏବଂ ତାଙ୍କ ସମୟରେ ଆଉ କ'ଣ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ'ଣ ହୋଇଥିଲା ନା, ଯେଉଁ ଡାକ୍ଟୋରିନ୍ ଅଫ୍ ଲାବ୍ସ, ରାଜ୍ୟ ହଡ଼ପ ନୀତି କିଏ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ କରିଥିଲେ, ଯେଉଁ ଡେଲାବ୍ସ ରାଜ୍ୟ ହଡ଼ପ ନୀତି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ କରିଥିଲେ, ଇଏ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, ତାକୁ ୱିଦ୍ର କରିଦେଇଥିଲେ, ଉଠାଇ ଦେଇଥିଲେ, କିଏ ନା, ଲର୍ଡ଼ କ୍ୟାନିଙ୍ଗ ଉଠାଇ ଦେଇଥିଲେ। ଏବଂ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ନା, କିଏ, ହୁଇଜ୍ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଜେନେରାଲ ଇଜ୍ ଦ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଦ ଲିବରେଟ୍ ଅଫ୍
लिबरेट ऑफ इंडियन प्रेस, लिबरेट ऑफ इंडियन प्रेस किए ना गवर्नर जनरल किए थे ना लॉर्ड मेटकाफ थे। क्वेश्चन इम्पोर्टेंट नुह बट आसूची आसपे एग्जाम से कथा। नेक्स्ट क्वेश्चन हुई इज द वाइसरॉय इज द फादर ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, फादर ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट स्थानीय स्वतःशासनिक व्यवस्था किए फादर थे किए ना लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन इम्पोर्टेंट, लॉर्ड रिपन आउ कौन पे इम्पोर्टेंट ना यांके हेले फादर ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के ना 1882 रे फादर ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट हेले एवं सी एक ना फादर ऑफ सेंसस। फादर ऑफ सेंसस कौन ना जनगणना यांक समय रे फास्ट जनगणना स्टार्ट होइतला केबे ना 1881 मसीह रे कौन ना सेनसस होता ये फादर ऑफ सेनसस किंतु फास्ट इंडिया सेनसस के होता ना लॉर्ड लिटन को लॉर्ड मायो समय सॉरी लॉर्ड मायो समय होता सर्वे फास्ट होता के 1872 मसीह कौन होता ना फास्ट टाइम इंडिया सर्वे और सेनसस होता किंतु फास्ट फादर ऑफ सेनसस हेले लॉर्ड रिपन किंतु फास्ट लॉर्ड मायो समय कौन होता ना फास्ट टाइम सेनसस होता इंडिया रे एवं यांक समय आउ कौन होता लॉर्ड रिपन समय मोस्ट इम्पोर्टेंट काम होता कौन ना इल्बर्ट बिल। इल्बर्ट बिल कौन होता ना 1883 रे 1883 मसीह कौन होता ना इल्बर्ट बिल। इल्बर्ट बिल कौन होता ना पारित होता। नेक्स्ट क्वेश्चन हु इज द वाइसरॉय ड्यूरिंग द पार्टीशन ऑफ बंगाल, पार्टीशन ऑफ बंगाल समय किए ना वाइसरॉय किए थे। पार्टीशन ऑफ बंगाल समस्त जिनसे लॉर्ड कर्जन ही पार्टीशन ऑफ बंगाल के ना 1905 मसीह कौन होता ना पार्टीशन ऑफ बंगाल होता ओडिया आम कौन कह ना बंग विभाजन होता। अपॉइंटेड द पुलिस कमिशन ये कौन करते ना अपॉइंटेड कौन करते ना पुलिस कमिशन मान को कौन करते अपॉइंटेड करते कि लॉर्ड कर्नल्स एसपी मानक रिज्यूट करते ये कौन करते ना अपॉइंटेड द पुलिस कमिशन मानक अपॉइंटेड करते समय आउ कौन होता ना एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट मध्य समय कौन होता ना खोला मोस्ट इंपोर्टेंट भी लॉर्ड कर्जन आसान ना पार्टीशन ऑफ बंगाल बंग विभाजन किए कहाँ समय लॉर्ड कर्जन समय देन हु वाज द वाइसरॉय ऑफ इंडिया व्हेन जालियानवाला हत्याकांड जो आम पढ़े जालियानवाला हत्याकांड समय कौन ना किए आमर वाइसरॉय थे किए थे ना लॉर्ड जेम्सफोर्ड कौन थे से समय वाइसरॉय थे यहाँ समय लॉर्ड जेम्सफोर्ड समय आउ कौन कौन सब मोस्ट इम्पोर्टेंट काम होता ना चंपारण खेड़ा अहमदाबाद, चंपारण खेड़ा एवं अहमदाबाद एवं रावलट आक्ट, चंपारण खेड़ा अहमदाबाद रावलट आक्ट यहीगुड़ा सब होता आउ कौन होता ना लखनऊ सेक्शन। इंडियन नेशनल कांग्रेस रो इंडियन नेशनल कांग्रेस रो कौन होता ना लखनऊ सेक्शन। लखनऊ सेक्शन के 1916 समस्त लखनऊ सेक्शन 1916 लखनऊ रो इंडियन नेशनल कांग्रेस लखनऊ सेक्शन ने कौन होता ना हिंदू एवं मुस्लिम कर कौन होता ना यूनिटी मिसी जाते मुस्लिम लीग एवं इंडियन नेशनल कांग्रेस कौन होता ना मिसी जाता यहाँ समय आउ कौन होता मोस्ट इम्पोर्टेंट काम ना होम रूल लीग। होम रूल लीग किए करते ना बाल गंगाधर तिलक आम सब जो गांधी नीरा पढ़ा एवं फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ा सब आम एगुट पढ़ा यहाँ समय कहते ना होम रूल लीग होता एवं यहाँ समय आ गए मोस्ट इम्पोर्टेंट काम है जालियानवाला बाग ए पीरियडटा कौन जाए ना मटले पीरियडटा कौन कह मंटेगो जेम्सफोर्ड एक समयटा को मंटेगो जेम्सफोर्ड कहुच्छे जेम्सफोर्ड तो मन रहा जेम्सफोर्ड ए मंटेगो जेम्सफोर्ड कहुच्छे। देन चौरी चौरा इनसीडेट 1922 जब चौरी चौरा इनसीडेट होता चौरी चौरारे कहला ना पुलिस स्टेशन को कौन होता ना जला जाता है चौरा चौरी इनसीडेट के ना 1922 फेब्रुआरी 5 फेब्रुआरी कौन होता ना चौरी चौरा इनसीडेंट होता यहाँ यही समय किए थे ना लॉर्ड रेडिंग थे कौन ना वाइसरॉय थे समय मोस्ट इम्पोर्टेंट काम कौन होता ना आरएसएस
आरएसएस रो फाउंड होता समय रे एवं स्वराज पार्टी स्वराज पार्टी स्वराज पार्टी कौन है समय बोलते स्वराज पार्टी कौन होता ना स्वराज पार्टी गढ़ी उठी स्वराज पार्टी किए किए गढ़ी थे सीत चित्तरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू कौन करते ना स्वराज पार्टी करते काकोरी रेल रोबरी मोस्ट इम्पोर्टाट काकोरी रेल रोबरी के नाइंटीन 25 रे कौन ना काकोरी रेल रोबरी लक्ष्मण पाखे काकोरी कौन कहना ट्रेन रु रोबरी होता चोरी होता केवे 1925 इम्पोर्टाट क्वेश्चन आसे और समय इंडियन सिविल सर्विस एग्जाम स्टार्ट करा ना दिल्ली में स्टार्ट होता दिल्ली और लंडन होता और दिल्ली लंडन स्टार्ट होगा कौन ना फास्ट सिविल सर्विस एग्जाम इंडिया रो फास्ट आईएएस के आईएएस के ना सत्येन्द्रनाथ ठाकुर के 1863 मसीह कौन है ना ये फास्ट इंडियन सिविल सर्विस इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन लॉर्ड रेडिंग समय आम पढ़ले देन नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़िया व्हिच इज द फॉलोइंग इंसिडेंट हैपेंड ड्यूरिंग द रीजन ऑफ लॉर्ड लेलिंथगो लॉर्ड लेलिंथगो समय कौन होता ना कौन मोस्ट इंपोर्टेंट काम होता ऑप्शन में कौन लिखा है ना सेकेंड वर्ल्ड वॉर समय होता सेकेंड वर्ल्ड वॉर समय एवं लॉर्ड लेलिंथगो समय आप कौन कौन होता ना इलेक्शन फर्स्ट टाइम इंडिया रे कौन होता ना जनरल इलेक्शन केबे स्टार्ट होता ना 1936 मसीह जनरल इलेक्शन स्टार्ट होता एवं सेकेंड वर्ल्ड के सेकेंड वर्ल्ड वॉर के ना 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता देन फॉरवर्ड बर्ग सुभाष चंद्र बोस अधीन सिंगापुर कौन होता ना फॉरवर्ड बर्ग 1939 स्टार्ट होता अगस्ट दान 1940 मसीह ना स्टार्ट होता क्रिप्स मिशन इंडियन पॉलिटिक्स मत पढ़ते क्रिप्स मिशन 1942 मसीह क्रिप्स मिशन कौन होता ना स्टार्ट होता क्विट इंडिया मूवमेंट क्विट इंडिया मूवमेंट क्या समय ना लॉर्ड लेलिंथगोस समय क्विट इंडिया मूवमेंट रे कौन कहते महात्मा गांधी गोटे स्लोगान थिला मोस्ट इंपोर्टेंट सब एग्जाम्पल डू और डाय मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आसे डू और डाय ये स्लोगान देते मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूरा इजी क्वेश्चन किए ना महात्मा गांधी देते क्विट इंडिया मूवमेंट एवं आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस रो कराची सेशन समय चली देन नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इंसिडेंट टू प्लेस द लॉर्ड डफरिन एज द वायसराय ऑफ इंडिया लॉर्ड डफरिन जितेबले थिले वायसराय थिले से कौन तांको समय मोस्ट इम्पोर्टाट काम कौन होता लॉर्ड डफरिन समय मोस्ट इम्पोर्टाट समस्त मन रखिथे कौन ना इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडियन नेशनल कांग्रेस रो फाउंडेशन होता किए ना आलन ऑक्टेवियन ह्यूम को द्वारा कौन होता ना 1885 मसीह कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस स्टार्ट होता आलन ऑक्टेवियन ह्यूम कौन थे जड़े ना आईएएस ऑफिसर थे अधीन कौन होता ना प्रथम टाइम इंडियन नेशनल कांग्रेस तो स्थापन होता एवं लॉर्ड डफरिन समय मोस्ट इम्पोर्टेंट काम किसी ना ये मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग समय आरंभ हो नाला एवं दांडी मार्च समय लक्ष्मण पाटा इंपोर्टे लॉर्ड चेम्सफोर्ड समय लक्ष्मण पाट होता इम्पोर्टेंट है कौन ना ऑप्शन नाइन फोर आईएनसी फॉर्मेशन होता आईएनसी फॉर्मेशन लॉर्ड डफरिन समय होता नेक्स्ट क्वेश्चन आम देखा हु इज द वायसराय ऑफ इंडिया हु इन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर समय किए वायसराय थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर समय किए वायसराय थे आम पढ़ल कि लॉर्ड लेलिंथ कौन थे ना सेकेंड वर्ल्ड वॉर समय कौन ना वायसराय थे ये कितना क्वेश्चन पचार एंडेड जिते वर्ल्ड वॉर सरला से ही समय किए थे ना किए आमर थे वायसराय ऑफ इंडिया कौन ना लॉर्ड वाफेल ये क्वेश्चन टिके पढ़ा पड़े क्या पचार वर्ल्ड वॉर एंडेड समय किए थे नेक्स्ट क्वेश्चन आम करवा व्हिच द फॉलोइंग ऑप्शन एसोसिएटेड विथ द वाफेल प्लान ऑफ 1945 कौन ना वाफेल प्लान को कौन आसी
क्वेश्चन कौन अच्छी इंडियन नेशनल आर्मी, इंडियन नेशनल आर्मी आसी नाला पार्टीशन ऑफ इंडिया आसी नाला इंडियन सेल्फ गवर्नमेंट आसला एवं लॉर्ड वाफेल समय आउ कौन कौन आसला ना कैबिनेट मिशन, कैबिनेट मिशन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन आरंभ कैबिनेट मिशन कौन ना 1946 खोलला ना कैबिनेट मिशन आसी फर्स्ट मीटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली फर्स्ट मीटिंग के ना लॉर्ड वाफेल समय के 9 डिसेंबर 1946 कौन ना वाफेल समय फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली मीटिंग होता है एवं कौन होता ना सिमला कॉन्फ्रेंस आम जो पढ़ुचे सिमला कॉन्फ्रेंस के 25 जून 1945 जो आम आमला कॉन्फ्रेंस होता समय होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा आरएस द वाइसरॉय और गवर्नर जनरल असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर रे आम कौन करवा ना वाइसरॉय को कौन करवा ना ऐड करिया प्रथम देखा लॉर्ड वाफेल, लॉर्ड वाफेल सबुठ लास्ट किए लॉर्ड वाफेल ए फर्स्ट लास्ट को आसला ए देन लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन कौ मसीह प्रथम टाइम कौन होते ना 1880 रिपन होते रिपन देन लॉर्ड विलिंगडन, लॉर्ड विलिंगडन के ना वाइसरॉय के मोस्ट इम्पोर्टेंट विलिंगडन नुह कि सी 1931 मसीह ना लॉर्ड विलिंगडन 1931 मसीह ना वाइसरॉय होते ऑप्शन फोर अच्छे लॉर्ड इरविन, लॉर्ड इरविन 1926 मसीह वाइस रही लॉर्ड इरविन 1926 मसीह वाइस एवं लॉर्ड वाफेल के 1945 मसीह सचेत भाई थर असेंडिंग ऑर्डर फर्स्ट फर्स्ट सॉरी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ प्रथम आसला लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन सेकंड आसला किए ना लॉर्ड इरविन थार्ड आसला किए ना लॉर्ड विलिंगडन लॉर्ड वाफेल आसले लास्ट को आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए व्हाट्स द फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिया, फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिया किए क्वेश्चन आसला फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिया किए ना लॉर्ड विलियम बेंटिंक आम इधर सब क्वेश्चन डिस्कशन कर फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, गवर्नर ऑफ बंगाल किए ना रॉबर्ट क्लाइव, किए ना रॉबर्ट क्लाइव फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किए ना वारेन हेस्टिंग्स दे फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया किए ना विलियम बेंटिंक फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया किए ना लॉर्ड कैनिंग एवं फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया किए ना लॉर्ड माउंटबेटन क्वेश्चन दि प्रकार आसपार टी कन्फ्यूज क्वेश्चन भल से पड़ी ना लास्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया किए किए ना लॉर्ड माउंटबेटन एवं इंडिपेंडेंट इंडिया किए ना लॉर्ड माउंटबेटन कि पचार इंडिया फर्स्ट इंडिया किए हेले ना किए आसे ना श्री राजगोपालचारी इंपोर्टां क्वेश्चन टी देखा पड़े लॉर्ड विलियम बेंटिन समय समय आउ कौन कौन होता ना सती प्रथा को आबोलीस्ट करते सती प्रथा को कौन करते ना ये आबोलीस्ट करते आउ कौन होता ना तुगी, तुगी आमर जो होता तुगी एलिमिनेशन एलिमिनेशन तुगी करते समय 1833 बल में ये कौन होता ना फास्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होते समय कौन होता ना मेडिकल कॉलेज कौटे ना कोलकाता कोलकाता एवं इंग्लिश की मेड करते मीडियम एंड हायर एजुकेशन ने किए ना इंग्लिश की आड करते मीडियम एंड हायर एजुकेशन ने किए ना लॉर्ड विलियम बेंटिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन आम देखिए वाज द गवर्नर जनरल व्हेन द टीपू सुल्तान वाज किल्ड, टीपू सुल्तान किल्ड होगा किए इंडिया गवर्नर जनरल थे जनरल ऑफ बंगाल थे लॉर्ड वेलसली, लॉर्ड वेलसली मोस्ट इम्पोर्टेंट आउ कौन काम कहला ना सब्सिडरी आलायंस,
सब्सिडारी आलायंस के ना 1798 मसीह सब्सिडारी आलायंस। सब्सिडारी आलायंस कौन मु क्लास रे मते कहिछि सब्सिडारी आलायंस हला माने आम सेना मानकु तांको सेना मानकु आम राजा मैंने कौन करते ना तांके कहते आम सेना मानकु रख एवं कम पैसा देखी तुम सेना मानक रखनी आम सेना मान जहाँ खर्च हे तुम सब बुझ एवं भल सर्विस देते आम सेना मैंने कहीकि रखुले समय ट्रिटी ऑफ बेसिन। ट्रिटी ऑफ बेसिन इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। ट्रिटी ऑफ बेसिन कहाँ समय लॉर्ड वेलसली समय के 1805 मसीह 1805 मसीह लॉर्ड वेलसली समय कौन आसा ना ट्रिटी ऑफ बेसिन। ट्रिटी ऑफ बेसिन कहाँ कहाँ मध्य युग होता है ब्रिटिशर्स और बाजीराव पेशवा। बाजीराव पेशवा मध्य कौन होता ना वार होता है फोर्थ आंग्लो मैसूर वार। लॉर्ड वेलसली समय फोर्थ आंग्लो मैसूर वार मध्य होता। देन नेक्स्ट क्वेश्चंस एतिक क्वेश्चंस आम गवर्नर जनरल और वाइसराय ऑफ इंडिया करते आम जो रिवोल्ट ऑफ 1857 पढ़ दे आम कौन करवा टोटल वाइसराय ठू कहना रिवोल्ट ऑफ 1857 मध्य 1857 जो सिपाही विद्रोह होगा से समय वाइसराय थे से समय किए रिवोल्ट ऑफ 1857 किए आरंभ करते किए शेष करते इंपोर्टेंट क्वेश्चन आसूची आम से गुड़ा नेक्स्ट वीडियो रे करदे एवं पीडीएफ सर पीडीएफ डाउनलोड कर डिस्क्रिप्शन रे लिंक अच्छी।